आराम से डालो भाई। अरे यार पानी में जहर है, फिर अरे समझते ना हाँ तुम। पता है, आराम से पानी में जहर है। मुंह में ना डालना बस। लो नहाओ। अरे दादा ठंडा कितना, कड़वा कह रहा है ये। नौटंकी ना करो, नहाओ चुपचाप। अरे अरे रुको रुको, बदबू कैसे आ रही है यार, ये गटर वाला पानी है क्या? 1 महीने से तुमने नहाया नहीं है। अरे अभी 1 तारीख को तो नहाया था, आज ही 2 तारीख तो है। पिछले महीने की 1 तारीख को नहाया था। अरे अच्छा ठीक है भैया, हो गया, बाहर निकालो।
पन्नी ले आओ बस तुम, पन्नी ले आओ तुम पन्नी। माता जी, आपका बेटा गूगल का सीईओ बन गया है, तो आपको कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। थोड़ा और पढ़ लेता तो सरकारी नौकरी लग जाती और अच्छा लगता। जी जी।